जी आज मैं आपके लिए घर के जो शानदे की ऐसी रेसिपी लेके आए हूँ। खुश्क सर्दी की वजह से तमाम छोटे बड़े लोग खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और सीने की खड़खड़ाहट की वजह से परेशान हैं। आप ये मेरा आजमूदा जो शानदार सिर्फ 3 दिन इस्तेमाल करें, सीने में जमा हुआ बलगम बल्कि दिमाग में भी जमा हुआ बलगम ये ख़त्म कर देगा, तंग सांस को बहाल करेगा और दमे के लिए ये बहुत ही नायाब तोहफ़ा है। इसे बनाने का क्या तरीका है, आपने शुरू से लेकर आखिर तक मेरी वीडियो को वॉच करते हुए इस ताकतवर और जानदार बंदा अपने घर में बनाना है। आए अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों अरबों दुरूदो सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। मैं हूँ तारिक जावेद। आप देख रहे हैं जो काले दाने नज़र आ रहे हैं, ये लाउक सिपिस्तान है। ये सिर्फ 30 रुपये के ये लाउक सिपिस्तान है और ये बलगम को ऐसे ख़त्म करता है जैसे ख़त्म करने का हक है और निज़ाम तनफ़्फ़ुस की सोजिश के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और हलक की जो खड़खड़ाहट है और छाती की जो खड़खड़ाहट है उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद है और सीने में जमा हुआ जो बलगम है और दिमाग में जो जमा हुआ बलगम उसे भी निकाल के ये बाहर कर देता है। ये इतनी ज़बरदस्त किस्म की चीज़ है। मैंने 3 टेबल स्पून ये सौंफ ली है और सौंफ आपने जब भी लेनी है तो थोड़ी सी आपने गहरे ग्रीन कलर की लेनी है। ये देसी सौंफ कहलाती है। ये आम आपको पंसार की दुकान से मिल जाएगी। और सौंफ मोटापे के लिए, बदहजमी के लिए, गैस तेजाबियत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और नज़र और दिमाग के लिए बहुत फ़ायदेमंद, गले की खराश और नज़ले ज़ुकाम के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। सौंफ को मैंने अच्छे तरीके से चुन लिया है और साफ़ कर लिया है। सौंफ को आपने धोना नहीं है क्योंकि सौंफ को धोया नहीं जाता वरना इसकी गजाइत ख़त्म हो जाती है। अब इसे मैं एक तरफ रखूँगा। जो प्लेट में चीज़ नज़र आ रही है ये गुल बनफशा है। ये आपको पंसार की दुकान से आसानी के साथ आपको मिल जाएगी। ये मैंने 30 रुपये की ली है और अल्लाह पाक ने इसमें बड़ी गजाइत और शफा रखी है। आप इसका इस्तेमाल करें। ये सिर्फ 30 रुपये का ये गुल बनफशा है। ये सांस की हर किस्म की बीमारी को दूर करता है। बलगम और रेशे का ये दुश्मन है। दमे के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और मैदे की गर्मी को ये ख़त्म करता है और सांस की बहाली के लिए ये किसी नेमत से कम नहीं है। हर तरह की नज़ले, ज़ुकाम, खांसी के लिए मुफीद है। में जो चीज़ आपको नज़र आ रही है ये मुलट्ठी है। मुलट्ठी को चूसने से खांसी और दमा में बहुत फ़ायदा होता है और यरकान के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और आंखों की जो जर्दी है उसे ख़त्म करती है। जो फेफड़ों की खड़खड़ाहट है उसे ख़त्म करती है और फेफड़ों की जो नाली हैं उसे साफ़ करती है। और मुलट्ठी को यूरोप में मैदे के अल्सर के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब इसे मैं एक तरफ रखूँगा। इसे खुश्क अदरक भी कहते हैं। आप ताज़ा अदरक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने क्योंकि सारी पंसार की चीज़ें इस्तेमाल कर रहा हूँ इसलिए मैंने खुश्क अदरक ली है। इसे सुंड बोलते हैं। और ये साथ आपको जो पाउडर नज़र आ रहा है और ये मैंने उसी से एक पंसार की दुकान से ये 1 टेबल स्पून ये लिया है। इसलिए ये लिया है क्योंकि ये बहुत सख्त होती है। घर में जो ग्राइंडर है उसे ग्राइंड करेंगे तो वो ग्राइंडर जलने का खदशा है। नहीं तो आप ताज़ा अदरक भी ले सकते हैं। अगर नहीं है तो फिर आप ये सफ़ूफ भी ले सकते हैं। ये सफ़ूफ भी आपको पंसार की दुकान से ये सुंड का आपको मिल जाएगा। प्लेट में जो लाल बेर की तरह ये दाने नज़र आ रहे हैं ये भी बड़ी कमाल की चीज़ है। इसे अनाब बोलते हैं। गले की खराश को ख़त्म करते हैं। नज़ले ज़ुकाम के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और खून की बढ़ती हुई हरारत को ये नॉर्मल करते हैं और टेंशन, डिप्रेशन को सुकून में बदल देता है। हाई ब्लड प्रेशर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और जल्द को चमकदार बनाता है और खून पैदा करता है। और सीने के जो जमा हुआ बलगम है और दिमाग में जो जमा हुआ बलगम है ये हर तरह के जिस्म के बलगम का दुश्मन है। जो दिमाग में रेशा जम जाता है उसका दुश्मन है और हर तरह के दमे के मरीज़ के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और इसके भी बहुत फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। अब मैंने 3 अदद मीडियम साइज़ के ये टुकड़े दालचीनी के लिए हैं और अल्लाह पाक ने इसमें बड़ी शिफा रखी है। ये दिल की नालियों को खोल के रख देता है। आपने ये 3 पीस छोटे मीडियम साइज़ के जो आपको नज़र आ रहे हैं ये आपने डाल देने हैं। और मैंने 9 से 10 अदद ये छोटी इलायची ली है और इसका भी इस्तेमाल करेंगे और इसके भी बहुत ही फ़ायदे हैं। और मैंने 4 अदद लौंग लिए हैं। एक बाउल ले लिया है। आपने कोई भी बर्तन हो वो आपने ले लेना है। अब ये हमारे उनाब है ये इसमें भी डाल दूंगा बर्तन में और ये गुल बनफशा है ये भी साथ डाल दूंगा और ये सौंफ है ये भी डाल दूंगा और ये लाउक सिपिस्तान है ये भी डाल देंगे और 3 अदद ये दालचीनी के टुकड़े लिए ये भी डाल देंगे और ये छोटी इलायची ये भी डाल देंगे। ये सूंड का जो पाउडर है ये नहीं हम डालेंगे, ये बाद में हम मिक्स कर लेंगे। चीज़ों को मिक्स करने के बाद मैंने चूल्हे की फ्लेम को ऑन कर लिया है और आंच को बहुत हल्का रखा है। ऊपर फ्राई पैन रख लिया है। अब ये तमाम चीज़ें मैं इसमें डाल दूंगा और डालने के बाद इसे 2 से 3 मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करूँगा ताकि अगर इसमें कोई नमी वगैरह होगी तो वो ख़त्म हो जाएगी। आप ये घर का जो शानदार बना के पिए इंशाल्लाह आपके दिल से दवाएं निकलने वाली हैं
और बहुत ही कम बजट में ये मैं आज आपको ये रेसिपी दे रहा हूँ। ये तकरीबन सारी चीज़ें 200 रुपये की आई हैं। अगर 2 कप ये डेली बना के भी अगर पियेंगे तो पूरा माह ये ख़त्म नहीं होंगे। मैं आपको बताऊंगा कि इसे पीने का क्या तरीका है। इस जुशांदे बनाने के लिए आपने कितनी मिकदार डालनी है। चीज़ों को अच्छे तरीके से ड्राई रोस्ट कर लिया। अब चूल्हे की फ्लेम को मैं ऑफ करूँगा और इसे थोड़ा सा ठंडा करने के बाद इसे ग्राइंडर जार में डाल के इसे मैं दरदरा सा ग्राइंड करूँगा। आपने इसका बिल्कुल बारीक सफूफ नहीं बना देना। ये हमारी मलट्ठी है, इसका हमने अलहदा कूटना है। उसका कूटने का क्या तरीका है, आपने ये ग्राइंडर जार में नहीं डालना वरना ग्राइंडर आपका जल सकता है। इसे भी 1 मिनट के लिए मैं ड्राई रोस्ट कर लूँगा ताकि इसके अंदर भी जो नमी होगी वो ख़त्म हो जाएगी। अब ये सारी चीज़ें मैं आपको दरदरा सा ग्राइंड करके आपकी खिदमत में हाजिर। मैंने तमाम चीज़ों को ग्राइंडर जार में डाल के इसे दरदरा सा ग्राइंड कर लिया है। आपने इसी तरीके से दरदरा सा रखना है, बिल्कुल आपने बारीक सफूफ नहीं बना देना। अब मैंने वही एक बॉल ले ली है और ये हमारा दरदरा सा जो जुशांदा है ये मैं इसमें डाल दूंगा। अब ये सूंड का पाउडर है ये भी डाल दूंगा और ये मलट्ठी है इसे आपने ग्राइंडर जार में डाल के ग्राइंड नहीं करना, आपने सिर्फ कुंडी डंडे में इसे आपने तोड़ लेना है। ये लकड़ियों की मानंद होती है, ये भी डाल देंगे। और इसे जब जुशांदा बनाना है किस तरह इस्तेमाल करना है मैं आपको बता दूंगा, ये भी डाल दूंगा। और तमाम चीज़ों को मैं अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर, मैंने तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब मैं एक जार लिया है, जार में इसे महफूज कर लूँगा। जुशांदे को जार में महफूज कर लिया है। अब ये तकरीबन 1 माह के लिए इस्तेमाल हो सकेगा। अब इसके इस्तेमाल करने का क्या तरीका है वो मैं आपको बता दूँ। चूल्हे की फ्लेम को मैंने ऑन कर लिया है और आँच को मैंने हल्का रखा है और ऊपर मैंने सॉस पैन चढ़ा दिया है। अब इसमें 3 गिलास पानी डालूंगा। पानी डालने के बाद अब 1 टेबल स्पून ये जुशांदा है ये मैं डालूंगा। और जुशांदा डालने के बाद एक छोटा सा टुकड़ा जो मलट्ठी का है, क्योंकि ये लकड़ियों की शक्ल में होता है इसका सफूफ नहीं बनता, ये डाल देंगे। अब इसे मैं हल्की आंच पे इसे तकरीबन 5 से 6 मिनट के लिए पकाऊंगा। मैंने 3 कप डालने हैं तो ये 2 कप रह जाएंगे। जैसे ये 2 कप जुशांदा तैयार होगा फिर आपकी खिदमत में मैं हाजिर होता हूँ। जी मुझे अपने जुशांदे को पकाते हुए 5 मिनट हो गए हैं और ये बेहतरीन हमारा ये जुशांदा तैयार हो चुका है। अब चूल्हे की फ्लेम को मैं ऑफ करूँगा और ज़बरदस्त किस्म का ये हमारा ताकतवर ये जुशांदा तैयार हो गया है। आप ये पिएं, आपके दिल से इंशाल्लाह दवाएं निकलने वाली हैं। इसे पीने का क्या तरीका है वो मैं आपको बताता हूं। 1 कप ले लिया। अब जो 1 टीस्पून मैं इसे शक्कर डालूंगा। कोशिश कीजिएगा कि आप शक्कर का इस्तेमाल करें, इसमें चीनी का इस्तेमाल ना करें। और जो शुगर के मरीज़ हैं ना वो चीनी इस्तेमाल करेंगे और ना ही वो शक्कर इस्तेमाल करेंगे। अब ये हमारा ताकतवर जुशांदा है ये मैं इसमें डाल दूंगा। चम्मच से 1 मरतबा ये मिक्स कर लूँगा। ये रंज हमारा ताकतवर और जानदार ये जुशांदा तैयार हो चुका है। आप ये मेरे तरीके से ये जुशांदा बनाइएगा, इंशाल्लाह आपके दिल से दुआएं निकलने वाली हैं। अब जो बाज़ार से आप जुशांदा लेते हैं उसमें वो चीज़ें नहीं डली होती। पहले वक्तों में बुज़ुर्ग हजरात ये चीज़ें इस्तेमाल किया करते थे, इसलिए उनकी सेहतें भी बड़ी ज़बरदस्त थीं। आजकल हमने इन चीज़ों का इस्तेमाल कम कर दिया है। आपने यही चीज़ें डाल के आपने ये अपने घर में जुशांदा बनाना है। आजकल लोग दवाइयाँ ले लेके थक चुके हैं और उनके गले क्लियर नहीं हो रहे। आप जो जुशांदा इस्तेमाल करें, आप कहेंगे कि वाकई दादा तारक भाई ने कोई जुशांदे की रेसिपी दी है। अगर ये मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें और साथ जो घंटी का बटन है उसे आप लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। अब अपने भाई तारिक को इजाज़त दें। इंशाल्लाह मैं एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर हूँगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।